वेलकम टू माय चैनल ऑफिशियल देसी विधान। आज हम आपको अपाचे ओनर रिव्यू कराएंगे। वो अपनी अपाचे को मतलब बारे में बताएंगे कि क्या क्या उनके अपाचे में कमी आई है। चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो। बने रहो हमारी वीडियो में एंड तक। हाँ भैया बताइए, ये आप कौन सा मॉडल है आपका? ये 2021 मॉडल है हमारा भाई। अच्छा 2021। ये हमारी अपाचे RTR 160 2B है। अच्छा भैया, तो इसका माइलेज क्या है? माइलेज 45 to 55 तक माइलेज दे देती है। अच्छा, इसमें आपको कोई क्या क्या दिक्कत सामना पड़ रहा है? दिक्कत तो बहुत सी आती है। एक तो इसका हैंडल गड़बड़ कर जाता है, भाई बैलेंस बढ़िया नहीं है बाइक का। अपने आप या मतलब हैंडल से अपने आप ऐसे हिल जाता है। मतलब कोई एक्सीडेंट नहीं हुआ फिर भी? नहीं, एक्सीडेंट तो खैर नहीं हुआ इसका आज तक, लेकिन कभी हैंडल बाई चांस हाथ से छोड़ते हैं, ब्लॉगिंग वगैरह बनाते हैं तो हैंडल इसका भगता है और इसके अच्छा इंजन में से आवाज़ आती है। BS6 अच्छा, इंजन है तो इंजन इंजन में से से आवाज़ बहुत सी आती है। अच्छा और अभी से ऐसा लगता है ऐसे इंजन होने को, ऐसे ही होने का कहीं नहीं होना जाए। इसलिए टाइम पे सर्विस करा रहा हूँ, 2 महीने पहले सर्विस हो जाती है बाइक की अच्छा भैया, टाइम से पहले। और क्या दिक्कत है इसमें? और दिक्कत बाकी तो बाइक बढ़िया है, भगाने में कोई बाइक लिया उसके बराबर 100 तक तो सबसे टॉप है। 100 प्लस 30 130 टॉप जाती है। बस दो ही प्रॉब्लम है भैया कि इसमें मतलब वो इंजन है और इसका हैंडल। अच्छा और चेन स्पोर्ट जल्दी खा जाती है गाड़ी। अच्छा, तो वो तो भाई इसकी पड़ती है, चैन केट पड़ती है, वो जल्दी खराब होती है। वो तो भाई पिकअप के हिसाब से चली पिकअप जाते के हैं। हिसाब से भगाओ या कुछ करो तो दिक्कत कर जाती है बाइक। अक्सर ऐसे हर बाइक नहीं करती, लेकिन ये अपाचे ज़्यादा कर जाती है। अच्छा भैया, मैंने अच्छा रिव्यू लिया था इनके शोरूम पे गया था तो लोग बता रहे थे, वहाँ पे मुझे बताया गया वही अपाचे प्रॉब्लम है। चलो भैया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।